अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये मेरा कबूतर कल रात बाहर रह गया था। मौसम बहुत ख़राब था। ये मौसम देखें बारिश वाला बना हुआ है। सुबह 6 बजे का टाइम है। कबूतर मेरा हट के वापस आ गया। छत अभी बंद है, बारिश हुई है। तो ये देखें, ये कबूतर की हालत देखें। तो अभी मैं सो के उठ के आया हूँ तो देखा है कबूतर मेरा वापस आ गया है। तो अल्लाह का शुक्र है, क्योंकि कल भी मौसम ख़राब हो गया था रात को, तो सुबह आज भी मौसम ख़राब है।